पे हो पूरा एकदम जब राइट राइट में राइट में I do something funny, so it's a very subconscious way of my doing anyways. Too much of explanation happening here right now. Well, I have to say, first of all, thank you for inviting me. Thank you for coming. And and you look like a rock star. We look alike actually today. पहले पता था मैं कुछ और सिल्वर से कुछ पहन के आती हूँ, बट आई एम वेरी सिल्वर. ऑल आई हैव टू से इज, आई मीन, हू एम आई टू से, यू ऑलरेडी डूइंग ग्रेट, यू डूइंग फैब, एंड आई जस्ट, इट्स अ अपॉर्चुनिटी थिंग फॉर मी टू, यू नो, बी अ पार्ट ऑफ दिस गॉर्जियस इवेंट. आई एम गोना बी लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद यू सून. आई वुड लव टू डू दैट. कांग्रेचुलेशंस वंस अगेन. थैंक यू. थैंक यू. This is the beautiful thing about music videos is, you know, there are so many types of music videos coming these days. It's not just those disco and, you know, clubbing tracks. It's also those emotional and the girlfriend boyfriend's ka judna bichadna. That's what's working the most actually. Yeah. Bahut saare logon ke dil toote hue hain aaj kal. To wo gaane zyada chal rahe hain. Yes. Thank you. Okay, firstly, ma'am, what do you want to say about the song? It's definitely a beautiful song, and I'm here for Aziz. Aziz is a dear friend, and not just that, he's directed me in a couple of my songs as well. He's an amazing person to work with, and I'm really happy for him and the way he's going. I think he's been working and giving us a lot of hits back to back, and I want to wish him all the very best. And what kind of bond do you share with Aziz? Oh, Aziz is a very, very dear friend, and it's a very special bond. And I mean, not just a friend, not just somebody you work with. Very rarely that you become very close friends and you meet apart from your work, you would get out and meet up and catch up with. So Aziz is one of those friends, and we connect on different levels. We have a lot of common interests. He's into a lot of motorsports, and he has a lot of passion for it, and also a lot of other adventure activities. So we connect on a very different level apart from the shoots that we do, or the way he directs me, or the songs that we work in. So it's very special, and I'm very happy for him. I'm here for him today. Thank you, sir. Thank you. काफी कमाल का गाना है, क्या कुछ कहना चाहोगे गाने के बारे में? अजीज
का मैंने ये वाला गाना जो है ऑनेस्टली अभी तक सुना नहीं है, लेकिन इसकी बस बहुत कमाल की है. बट आई हैव बीन पर्सनल फ्रेंड फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम. आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू आर अवेयर ऑफ दिस, बट अजीज़ एक्चुअली स्टार्टेड हिज जर्नी इन द बॉलीवुड एज एन एक्टर डांसर. And he did a few films, and then you know he decided that he belongs to direction, and since then he's directed almost every film, every project, every music video that he has directed. It has set a completely new trend. So what I love about Aziz is you know, he takes every project, whether it's a short film, it's a documentary, it's a feature film, or a music album, a music video, very seriously, very meticulous. And there is something that he renders to it which is slightly different from you know, what we can expect. So when it comes to Aziz, I think what you can, the only thing that you can actually expect is the unexpected. So this one I'm sure is going to be equally exciting, equally unexpectedly exciting. I wish him all the best. Thank you. Right side center. Yeah, okay. मैम आप क्या कुछ कहना चाहोगे सॉन्ग के बारे में? आप सॉन्ग सुने? ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे तो बहुत अच्छा लगा. इवन द फर्स्ट वर्जन एंड द सेकेंड वर्जन, बोथ ऑफ देम आर वेरी नाइस. एंड ऑब्वियसली लाइक यू नो द प्रोड्यूसर्स आर लाइक वेरी गुड फ्रेंड्स ऑफ आर्स, एंड उनके हर गानों में तो मुझे पसंद है. तो आई एम वेरी हैप्पी दैट दिस सॉन्ग इज बिकम अ वेरी बिग हिट, एंड लुकिंग फॉरवर्ड फॉर मोर सॉन्ग्स टू कम फ्रॉम देम. सिद्धार्थ सर ना, सो सिद्धार्थ सर इज़ अ वेरी टैलेंटेड पर्सन आई मस्ट से. मैं आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मैं उनको मिली हूँ, और उनके यू नो जो सिंगिंग परफॉर्मेंसेज होते हैं उनके स्टूडियो में वो भी मैं अटेंड कर पाई हूँ. एंड इट्स अ वेरी ग्रेट एनवायरनमेंट टू वर्क विथ ऑल्सो. एंड उनके गाने तो हर एक पे एक हिट ही आ रहे हैं. So I'm looking forward for more hits to come from him, and all the best Siddharth sir, looking forward for more things to come from you. Sir, aap kya kuch kehna chahoge? SK Music ne jo naya daur laya hai music ka, independent music culture ka, aur jo bade singers hain jaise Irfan Khan ko leke, unhone jo Mohammad Irfan ko leke jo unhone ye gana banaya hai, it's bahut hi melodious hai. Aur Kumar ji jo Bollywood ke bahut mane jane lyricist hain, unhone जो अपने बोल दिए हैं, तो ये गाना अपने आप में बहुत हिट है. और जो दिन ब दिन आई एम सीइंग कि एक मिलियन, दो मिलियन, तीन मिलियन, ये मिलियंस में बढ़ रहा है, ना कि लाखों में. सो विशिंग सिद्धार्थ सर ऑल द बेस्ट एंड द होल टीम. एंड द वीडियो इज़ कम आउट वेरी वेल. माय डायरेक्टर फ्रेंड अजीजी, यू हैव डन अ ग्रेट जॉब. थैंक यू सर. थैंक यू. ओके, पहले तो सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा मेरे भाई सिद्धार्थ कश्यप को, और हम लोग सालों से एक दूसरे को जानते हैं. तो सिद्धार्थ भाई, ये तो अभी तो शुरुआत हुई है, और मुझे यकीन है कि जो भी गाने आएंगे वो आपके अच्छे ही होंगे. और ये गाना जिस तरह से पब्लिक को पसंद आ रहा है, बाकी सारे गाने भी पसंद आएंगे. और मैं स्पेशली इसके लिरिक्स के लिए कुमार सर को बधाइयाँ देना चाहूँगा कि इतनी खूबसूरती से एक तरीके से नेगलेक्ट किया है अपने अल्फाजों के ज़रिए. तो मैं कुमार भाई को बधाइयाँ देना चाहूँगा. ब्यूटीफुल लिरिक्स, एंड नो डाउट इरफान मेरा भाई आवाज़ का धनी है, बहुत ही खूबसूरत गाता है. राजा जी, जिस तरह से दो हफ्ते से काफ़ी सैड चल रहा है सिंगर्स के लिए, उसके बारे में क्या कुछ कहना चाहिए? सिद्धू मूसेवाला, केके जी. यार देखो, मैं हकीकत बात बताऊं कि ये हम सबको पता होना चाहिए, जो हमें घर में बताया जाता है और जो सच है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायकतुल मौत.
दुनिया की हर जिंदा चीज़ को मरना है, बट वो कैसे मरेगा ये सिर्फ रब जानता है, उसकी जान कैसे जाएगी वो सिर्फ मालिक को बेहतर पता है। तो बस यही है कि एक ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी को हंस खेल के एक दूसरे के साथ अच्छे से बिताएं, और जो गए हैं उनके लिए मतलब दुखों में तो कोई शब्द तो है नहीं कि कितना दुख है, कितना बयां करें कितना ना करें, क्योंकि ये बहुत बड़ी क्षति थी हम सब के लिए। और बस यही कहना चाहूँगा कि मालिक हमारे आर्टिस्टों को, अल्लाह हमारे आर्टिस्टों को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, और हमारे देश के जितने भी कलाकार हैं वो दिन दुगनी रात रात चौगुनी तरक्की करें। सिंगिंग रियलिटी शो काफ़ी आ रहे हैं, आपको एक शो में हमने देखा था काफ़ी जी, वहाँ से आपकी शुरुआत जी, कोई ऐसा शो जो आप करना चाहें इन फ्यूचर? मैं अब रियलिटी शो में आई गेस रियलिटी शो अब खतरों के खिलाड़ी रह गए तो बस वैसा ही कुछ करेंगे इंशाल्लाह अगर मालिक ने चाहा तो, क्योंकि जो मैं करता हूँ वो लोगों को पता है, उसके अलावा अगर कुछ करते हैं तो फिर टीवी आपको एक्सेप्ट करता है, अदरवाइज नो प्रॉब्लम। मैं अपने काम से खुश हूँ और लोग मुझसे खुश हैं, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया, 15 साल हो गए हैं सारेगामा को, बावजूद इसके आप इतना प्यार दे रहे हैं मुझे, और मुझे आज भी बॉलीवुड ने अपने कोने में कहीं जगह दे रखी है, तो मैं बहुत लकी हूँ, आई एम वेरी लकी, एंड आई एम ऑल्सो लकी बिकॉज ऑफ सिद्धार्थ कश्यप, बिकॉज सिद्धार्थ कश्यप जैसे म्यूज़िक कंपोज़र जब होते हैं तो एक सिंगर को बहुत बड़ा एक्सपोज़र, एक लिरिक्स राइटर को, म्यूजिशंस को जो एक्सपोज़र मिलना चाहिए, जो उनका हक है वो उनको दिया जा रहा है सिद्धार्थ भाई के द्वारा। तो मैं खुशनसीब हूँ कि मेरी मैं ऐसे कलाकारों के साथ दोस्ती में मैं उनसे वाबस्ता हूँ, उनसे उनकी दोस्ती से, तो मेरे लिए खुशी की बात है। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। मैं क्या कहना चाहूँगी, यस, मेरे दोनों वर्जन फेवरेट हैं, इनफैक्ट सिद्धार्थ कश्यप जो म्यूज़िक बनाते हैं मेरे सारे गाने फेवरेट हैं, तो उसमें से कोई एक चूज़ करना इज़ एक्चुअली वेरी टफ फॉर मी, बिकॉज सिद्धार्थ के साथ एक जो एसोसिएशन है मेरा वो काफ़ी सालों से है, मैं उन्हें एक एज अ दोस्त, एज अ म्यूज़िक कंपोज़र दोनों ही रूपों में जानती हूँ, और वो दोनों ही रूपों में बहुत ज़्यादा मास्टर करते हैं, तो म्यूज़िक वाइज मुझे एक्चुअली दोनों वर्जन्स अच्छे लगे हैं, दोनों का अपना अपना फ्लेवर है, तो ये कह पाना कि एक वर्जन बेटर है दूसरे से ये थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसीलिए बनाया गया है सेकंड वर्जन की शायद एक वैरायटी मिले ऑडियंस को, और लोगों को दोनों ही वर्जन्स बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, तो चीयर्स टू दैट। मैंने बोला ये बहुत टफ क्वेश्चन है मेरे लिए, कि मेरे लिए एक वर्जन चूज़ कर पाना फ्रॉम सिद्धार्थ सॉन्ग इज़ वेरी टफ, तो मैं तो दोनों वर्जन गाने वाली हूँ, दोनों वर्जन इन्जॉय करने वाली हूँ, दैट्स ऑल। आई डोंट नो नायरा पर्सनली, बट गौतम मेरा बहुत पुराना दोस्त है, सो दे बोथ आर लुकिंग फैंटास्टिक एंड आई थिंक दे हैव डन अ ग्रेट जॉब, ऑल द बेस्ट टू देम फॉर देयर फ्यूचर्स, थैंक यू। Oh God, really? I'm so happy. Yes, it is just 5 million. So, just 5 million in 13-20 days. So I'm very happy, of course. And Aziz is a very dear friend. So I'm just here to congratulate his song. Yes. But thank you so much. At least people are like loving my song. So yeah, good. And thank you so much. Aziz is a very dear friend of mine, and I'm looking forward. And it's amazing star cast. So yes. Best wishes. It's amazing song. ये लड़की लाइन मारती है। ये लड़की लाइन है मारती है मारते रहो। So they were asking about my song. So I said yes. It's like 5 million, and I'm happy. Boss, yes, I'm just waiting for 10 million, and then again we'll have a media party. Lovely, आजो. Love you. Let's wish you. Our oldest friend Aziz. What yes. do you have to say about Aziz? Yes, of course. Uh-huh. Thank you so much. I've known him for such a long time. It's
लिसन, मैं अजीज को बहुत सालों से जानती हूँ, लेकिन अब जाके मुझे पता चला है कि कितना अच्छा माइक इज हियर. नाउ आई एम जस्ट लुकिंग एट माय हस्बैंड. ओके, सो बेसिकली ही इज अ वेरी गुड डायरेक्टर. मे बी हमने अपनी दोस्ती में यू नो चक्कर में ध्यान नहीं दिया, बट ही इज अ फैंटास्टिक ह्यूमन बीइंग, फैंटास्टिक डायरेक्टर, एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि वो और क्या चीज़ें बनाता है. यू नो ही हैज अ फैंटास्टिक ब्यूटीफुल करियर इन फ्रंट ऑफ हिम. मुझे लगता है कि अजीज जो है वो एक अच्छा डायरेक्टर तो है, अच्छा इंसान भी है. आई रिमेम्बर आज से कुछ सालों पहले एक दिन रात को ऐसे किसी क्लब से बाहर निकल के उन्होंने अपने डायरेक्टर से कहा कि सर एक दिन हम दोनों साथ में एक फिल्म करेंगे. और एक साल बाद में मैं और अजीज़ एक फिल्म कर रहे थे और उसके बाद में हम लोगों ने काफ़ी काम किया और अभी जो उसका काम देखा वो काबिल तारीफ है. और माशाल्लाह अगर सब लोग ऐसी दुआएं देते रहे तो ऐसे ही और ढेर सारी बात. All the best, Aziz. You rock. Well, I have to say, Aziz ko main bahut zamane se janta hu, and he's being a chaddi buddy to us. He started as an actor. Now he got into direction and he's doing wonderful his work. And I think this song is already crossed 10 million. So all the best, Aziz, and many more yes, to come. Yes, all the best. Thank you. Thank you. All the best. I'm super excited to be here and I want to wish him, give him a tight hug for his success. So much of hard work has gone into it. My dearest friend Aziz and Siddharth ji, of course, all of them, the entire crew and team, I wish them all the best for their release today. And that's the reason I'm here and I'm really excited to be here. Thank you. Third floor. को धन्यवाद देता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे बुलाया और ऊपर से इतना अच्छा गाना है, जाना है तो जा, बहुत ही अच्छा गाना लगा. मेरी तरफ से सबको बेस्ट विशेस और मुझे तो इतना ही हुक लाइन पता है, जाना है तो जा. इसके आगे YouTube में जाइए चैनल पे और आप लोग गाना सुनिए. और साथ में मेरी फिल्म रिलीज़ हो रही जनहित में जा रही, मेरा उसमें गाना उड़ा गुलाल इश्क वाला, वो भी सुनिए. और हमारी वेब सीरीज़ आई है आश्रम, बॉबी देओल की, प्रकाश झा की, उसमें बाबा लाएंगे क्रांति, एंड मेरा गाना जप नाम, वो भी सुनिए, एंजॉय करिए. और जल्दी सिद्धार्थ जी और अजीज जी के साथ में मेरा नेक्स्ट गाना आ रहा है, सुनिए एंजॉय करिए. राधे राधे. Yes. First of all, I'm so happy for Z. I want to wish, Siddhant is also my friend, Siddhant Kashyap. Both of them, congratulations, big grand congratulations. I feel so proud looking at all the hoardings all over Bombay, like wow. Mera dost chamak raha hai ekdam, maza aa raha hai. And I always knew Z is going to rock one day. It is just a matter of time. और आज वो दिन आ गया है और मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ. थैंक यू. वो होता है ना कि जब इंसान की नीयत नेक होती है तो उसके सारे काम बहुत नेक होते हैं. तो सिद्धार्थ सर के लिए मैं यही बोलूँगा कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत अच्छे म्यूजिशियन हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं. तो सबसे पहले मेरी तरफ से उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद. और गाना बहुत अच्छा रोलिंग कर रहा है, काफ़ी पसंद आ रहा है, काफ़ी रील्स पे भी काफ़ी देखा जा रहा है सॉन्ग्स को. तो मेरी तरफ से पूरी टीम को ऑल द वेरी बेस्ट, थैंक यू सो मच. थैंक यू. Honestly, I think this was the first time somebody came up with this kind of concept where
ऑल दी आर्टिस्ट वॉज देयर बिकॉज मोस्टली जब भी सॉन्ग्स बनते हैं आप सॉन्ग्स सुनते हो लेकिन आपको पता नहीं होता कि उस सॉन्ग में किसने क्या काम किया है. सो दे हैव कम अप विद दिस यूनिक आइडिया वेर आर्टिस्ट ऑल्सो शुड बी प्रमोट एंड नोन बाई फेसेस. सो इट वॉज रियली अमेजिंग एंड द शूट वॉज सच अ ग्रेट दैट आई कॉन्ट एक्सप्लेन इट. इट्स दे हैव प्लेड विद वाटर फायर एवरीथिंग पॉसिबल. आई थिंक ऑल द इनमेंट वॉज देयर. सो इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस. थैंक यू. बिल्कुल भी जगह इतना शर्ट शर्ट लगा के पूछा किसने लगाया ऐसे यार. पहले अच्छा था यार. पहला मई आया हूँ. टर्न हो जाओ सर थोड़ा टर्न हो जाओ. हाँ पूरे बाजू में सर्कल है बराबर एक मिनट खड़ी बाजू यहाँ पे टर्न हो जाएगी. थोड़ा हाँ बस यहाँ पे देखिए सामने सामने हम लोग सामने देखिए यहाँ पे थैंक यू सो मच. थैंक ऑल जो लोग सुन रहे हैं जो जिनकी वजह से ये गाना है वो सभी लोगों को आई वॉन्ट टू थैंक दम. आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है और आप ऐसे ही म्यूजिक बॉक्स और मेरे गानों को आगे भी गाने आने वाले हैं. बस ऐसे ही प्यार रखिए जो अच्छा लगे उसे ऐसे ही व्यूज दीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. सेलिब्रेशन करते हैं तो पहले तो वजह होनी चाहिए सेलिब्रेशन. सबसे ज़्यादा खुशी तो तभी मिलती है कि वो वजह क्रिएट हो जाती है. जब गाना हिट हुआ गाना लोगों को इतना पसंद आया तो वो सबसे ज़्यादा खुशी मिली. और इस बहाने जब हम सेलिब्रेट करते हैं तो इट इज़ टेक्नोलॉजी. एक गाना बनाने को बहुत मेहनत लगती. मैंने तो खैर कंपोज किया है इकबाल ने गाया कुमार जी ने लिखा है म्यूजिक प्रोड्यूसर है ऐश्वर्य त्रिपाठी है बहुत लोग इसने वीडियो किया काफ़ी लोग इन्वॉल्व होते हैं. सो बाय दिस वे वी कैन एक्नोलेज सबके एफर्ट हम एक्नोलेज कर सकते हैं और वो खुशी हम लोग जिन लोगों ने उस कंटेंट को साथ में मिल करके बनाए दे कैन एंजॉय एंड फील actually this is one of the most amazing moments of my life. That's what everything is going right. Whatever we are doing it's becoming successful. Aur kafi saal tak lage the hum log and finally I can see the fruits being there. So yeah, Jana Hai Toh Ja is doing very well. Do versions released hue aur dono gaane bahut acche chal rahe hain and back to back we have about another 5 songs coming right now. Ek Terence Lewis ke sath ek aa raha hai aur Siddharth ka fir अपेक्षा फिल्म्स के लिए और एक वीडियो किया हुआ. तो लॉट ऑफ गुड सॉन्ग्स आर कमिंग एंड आई एम वर्किंग ऑन अ फिल्म ऑल्सो. सो आई थिंक इट्स वन ऑफ द बेस्ट टाइम ऑफ माय लाइफ राइट नाउ. हाँ
the genre which I really love watching and making are horror and thriller. That's what I really like. I like science fiction a lot, but first I started with horror films. I did two horror movies first, and then I went into thrillers, and now I guess the next step will be to make a science fiction film. Because I think that's what excites me the most. An actor I would really want to direct is, I think, Rajkumar Rao, because I've known him for a very long time, and when he first started his journey. So I used to know him that time, so we acted in a movie together. That's one of the times. So I am looking forward someday. There's a thriller which I've written, so hopefully I'll be getting to work with him, and I'm going to look forward to that. Female is the one person that I'm really fond of. I really like is Shruti Hassan. So someday we'll do a video with her too. I think that's Siddharth Kashyap and no one else, because I've known him for quite some time, and I've heard his music, and I see the change. And he is doing music of all different genres, and that's fantastic, because his music is something that people are liking, and that's the kind of music that I want to put into my film. And because all his songs, they're very heartfelt. There's a lot of empathy in his songs, which is something that connects me to his music. So I think he's the one I would want to work with. Yeah. Thank you very much.